हेलो बच्चों, देखो कितने सारे टॉयज। चलो अब इनको उठा के इस बड़े ट्रक में डालते हैं। वाओ, देखो कितने सारे टॉयज। चलो फटाफट इनको गाड़ी में डालते हैं और उनको दूसरी जगह पे लेके चलते हैं। ये देखो अपना हिप्पो। चलो अब इनको गाड़ी को आगे बढ़ाते हैं। डुम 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 डुम। बस ये देखो अपने पास एम्बुलेंस, सीएनजी का ऑटो और ये छोटा स्कूटर। चलो अब इनको इस ट्रैक पे रखते हैं, थोड़ा मिट्टी डालते हैं और अब इस ट्रैक पे डाल के इसको आगे बढ़ाते हैं। ये गया स्कूटर, ब्रूम ब्रूम। ओहो, सामने पोकेमोन को टक्कर मार दिया। चलो इसको बिठा देते। ओहो, ये तो बजने लग गया। देखो अपने पास अगला टॉय क्या है, हेलीकॉप्टर। चलो इसको उड़ाते हैं। ओहो, नीचे दिख रहा है कुछ नए टॉय। चलो इसको लैंड करा के देखते हैं यहाँ पे क्या है। इसके लिए हमें जरूरत पड़ेगी एक जेसीबी की, जो कि हमारे पास ये खड़ी। चलो जेसीबी को आगे बढ़ाते हैं, देखते हैं वहां पे क्या दबा हुआ है। ये चला जेसीबी आगे। ओहो हो, चलो थोड़ा सा खोदो इसको, खोदो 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 खोदो। ओहो हो, चलो थोड़ा इसको और आगे बढ़ा। ओ चलो निकल गया। देखते हैं हाथ से निकाल के क्या है यहाँ पे। वाओ, ये है एक छोटा सा प्यारा सा बच्चा जो कि नीली गाड़ी पे बैठा हुआ है। देखते हैं अब आगे वाला टॉय क्या है। चलो इसको भी देखते हैं। चलो जेसीबी थोड़ा आगे चलो। चलो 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 थोड़ा हाथ से इसको सीधा करते हैं और देखते हैं यहाँ पे क्या दबा हुआ है। चलो इसके गियर को ऊपर से आगे उठाते हैं। ये ओहो हो, यहाँ पे लग रहा है ये फंस गई। चलो चलो घुमाते हैं, थोड़ा इसको घुमाते हैं। यहाँ से नहीं पहुंच पाएगा। चलो थोड़ा सा इसको और आगे बढ़ाते हैं। अभी देखते हैं यहाँ पे क्या है। ओहो, थोड़ा पीछे। ये खुदा। ओहो, ये अब चलो इसको हाथ से निकालते हैं। क्या है? ओहो, ये है हमारे पास एक और छोटा सा टॉय जो कि ग्रीन गाड़ी पे बैठा हुआ है। वाह, देखो दोनों कितने सुंदर है। चलो अब इसको ट्रैक पे दौड़ाते हैं। वाह, ये गया स्पीड से। देखो अब अपने पास और भी रंग बिरंगी कारें हैं, नीली वाली। चलो इसको भी ब्रिज के ऊपर से चढ़ाते हैं। वाह, ये पार हो गई है। चलो अब इस ग्रीन वाली को ट्राई करते हैं। वाह, इसको भी पार कर दिया है। चलो लास्ट और आखिरी वाली बची है, पीले कलर वाली। चलो ये तो इधर से जंप कर गई है पुल को उखाड़ते हुए। वाह, नाइस।